सब्सक्राइब कीजिए अमनदीप क्रिएशंस यूट्यूब चैनल को और बेल आइकन को दबाएं लेटेस्ट न्यूट्रिशन एंड सप्लीमेंट वीडियोस की फ्री नोटिफिकेशन के लिए। हेलो गाइस एंड वेलकम टू अमनदीप क्रिएशंस यूट्यूब चैनल। गाइस आज हम बात करेंगे पतंजलि आरोग्य वटी की, जो सर्दी, खांसी, जुकाम और बुखार के लिए लाभदायक है। पतंजलि आरोग्य वटी या दिव्य आरोग्य वटी एक फेमस मेडिसिन है इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए। कई जर्म्स हमारे शरीर में हमला करके हमें बीमार करने का काम करते हैं और अगर आपकी इम्यूनिटी कम हो तो आपको जल्दी ही बीमारी हो जाती है। ये मेडिसिन किसी भी तरह के इन्फेक्शन को रोकने के लिए यूज़फुल है। ये औषधि रेस्पिरेटरी इन्फेक्शंस के लिए बेनिफिशियल है। इसमें अवेलेबल हर्ब्स शरीर में खून की कमी, अपच, कब्ज़, बुखार, लीवर से रिलेटेड डिजीज़ और मोटापा जैसी बीमारियों के लिए बेनिफिशियल है। पतंजलि आरोग्य वटी के 40 ग्राम पैक की कॉस्ट 60 रुपीज़ है। इसमें गिलोय एक्सट्रैक्ट 250 mg, नीम एक्सट्रैक्ट 125 mg और तुलसी एक्सट्रैक्ट 125 mg जैसे इंग्रेडिएंट्स अवेलेबल हैं। ये सब इंग्रेडिएंट्स इम्यूनिटी के लिए काफ़ी अच्छे हैं। ये मेडिसिन सभी एजेस के लोगों की इम्यूनिटी बढ़ाने के लिए बेनिफिशियल है और इम्यूनिटी अच्छी होने की वजह से आप सभी इन्फेक्शन से प्रोटेक्टेड रहते हैं। ये मेडिसिन कोल्ड, कफ और क्रोनिक फीवर से रिलीफ प्रोवाइड करती है और सर्दियों में ये बहुत ही बेनिफिशियल है क्योंकि सर्दियों में कोल्ड कफ की ज़्यादा प्रॉब्लम होती है। ये लीवर को प्रोटेक्ट करती है और लीवर को प्रॉपर्ली काम करने में मदद करती है और इसीलिए इसके यूज़ से जॉन्डिस जैसी बीमारियां नहीं होती। ये इंटेस्टाइन को काफ़ी ताकत देती है जिससे डाइजेशन अच्छी होती है और खाना अच्छे से पचता है। आरोग्य वटी स्किन की प्रॉब्लम से छुटकारा दिलाने में हेल्पफुल है और स्किन इन्फेक्शंस को रोकती है। स्किन की बीमारियां, खारिश, पिंपल्स जैसी प्रॉब्लम के लिए आरोग्य वटी बहुत ही अच्छा उपाय है। पतंजलि आरोग्य वटी की डोजेज की बात करें तो 12 साल की एज के ऊपर के चिल्ड्रन इसकी 1 टैबलेट और एडल्ट इसकी 1 से 2 टैबलेट वार्म वाटर के साथ 3 महीने तक ले सकते हैं। इसे सुबह और शाम दोनों टाइम लिया जा सकता है। आरोग्य वटी को प्रिस्क्राइब डोज में ही लें। इसको प्रिस्क्राइब डोज में लेने से कोई साइड इफ़ेक्ट्स नहीं है और ये बिल्कुल सेफ़ है। तो गाइज़ ये थी कुछ इन्फॉर्मेशन अबाउट पतंजलि आरोग्य वटी मेडिसिन। गाइज़ अगर आपको ये वीडियो बेनिफिशियल लगी तो इसे लाइक और शेयर करें और सब्सक्राइब करें अमनदीप क्रिएशंस यूट्यूब चैनल फॉर मोर सच वीडियोस।